ये है शर्मास का फ्रंट डोर। लगता इम्प्रेसिव है, मगर किसी को रोक नहीं पाता। जिसे भी देखो बस आता है और खटखटा जाता है। दरवाजे का तो मतलब ही नहीं रहा। चलो, इट्स नॉट टू लेट। मैं हूँ ना नए जमाने की स्मार्ट वीडियो डोरबेल, तो ले चले इस दरवाजे को भी 21st सेंचुरी में। अरे, यू डोंट नीड टू वरी, आई एम अ क्यूबो वीडियो डोरबेल। कहीं पर भी स्टाइलिश लगूंगी। आइए, सीता की चचेरी बहन के फूफा की भांजी। मेड ने मारी छुट्टी और आप आ गई। पहले दीजिए अपना इंट्रोडक्शन। आप कौन? ओ मैडम, सीता गांव गई है तो सोचा मैं। नहीं, आप रहने दो। जब सीता गांव से आएगी तो काम पर भी आ जाएगी। ठीक है। Nosy Nina, coming over straight from the beauty parlor. एक डिस्टर्बेंस भगाई तो दूसरी तैयार। जैसे ही मीटिंग शुरू हुई तभी होती है इनकी एंट्री। Yes? Package delivery, sir? Just leave it on the shoe rack outside. Sure, sir. Smartly done ना? Completely Cubo style. चलो, a little peace and quiet. बस दादी, रिया and I are at home. मगर रोमियो राघव की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कमाल है। यहाँ गुड बाय हुई, वहीं हेलो बोलने आ गए जनाब। राघव बेटा, Riya is studying. Can you come back at 5 when we are back? Okay, auntie. But still no match for my artificial intelligence. हाँ जी, आइए चोर भाई साहब, मौका दिखा तो आप भी आ गए। ए, पास मत आना, नहीं तो सायरन बजा दूंगी। Smile please. ये फोटो जाएगी कल पुलिस स्टेशन। हाँ, time to sleep for everyone, but time for me to switch to night vision. चलो, कुछ कंपनी ही सही। तुम और मैं दोनों रखेंगे नजर till tomorrow morning. Too worried about कौन आया to sleep? Get me instead. Introducing new age Cubo Smart Video Doorbell.